अच्छा है। और मैं जाते जाते एक बात भूल गया, दूसरा एक बात बोलना चाहता हूं। जब आप लोग सरकार कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन को इतना इम्पोर्टेंट देके बजट सेशन में या कोई भी समस्या होने से, जैसे आज यहाँ बुलाया, तो होने से जैसे कुछ कुछ चीज है कम्युनिटी बेस के बाहर भी लोग काम कर रहे हैं। जैसे इंडिविजुअल कोई जैसे किताब बना, जैसे हमारा एजुकेशन मिनिस्टर साहब यहाँ है और कल्चर का भी है, उसको लेकर मैं एक बात बोलना चाहता हूँ आज मौका का फायदा उठाकर। ये कि जैसे मैं तागिन कल्चर सोसाइटी हूँ, अगर जो भी एजुकेशन सेक्टर में टेक्स्ट बुक प्रिंट करना और जो करना, जैसे कल्चर के बारे में जो करना है, मेरे हिसाब से एपेक्स जो सीबीओ लोग को साथ में लेने से अच्छा है, क्योंकि इसके अलावा बाकी जो भी लोग हैं उनका थोड़ा सा अपना सेल्फिश मोटिव रहता है। तो इसके लिए मैं इस बात को थोड़ा सा सरकार से दरखास्त करता हूं कि इस बात को भी थोड़ा ध्यान दें। थैंक यू। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। अभी डिप्टी चीफ मिनिस्टर कम चेयरमैन ऑफ कंसल्टेटिव कमिटी फॉर टुडेज मीटिंग, मैं सबसे पहले तो बताना चाहूँगा कि मेरे साथ आज श्रीमान मोजुम बाम हमारे वाइस प्रेसिडेंट सर हैं, और हमारे साथ एडवोकेट जुमका कामदुक सेक्रेटरी लीगल अफेयर्स। तो गलो वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से हम लोग आज अपना मेमोरेंडम यहाँ रखने को आए हैं। ऑनरेबल सर, इन रिस्पॉन्स टू द इन्विटेशन लेटर राइट जियो लेटर डेटेड अगस्त 2020 एज रिसीव्ड फ्रॉम द सीएमओ फॉर कंसल्टेटिव मीटिंग ऑर्गेनाइज टुडे ऑन 19/8/2020 एट दोर्जी खांडू कन्वेंशन सेंटर ईटानगर, गलो वेलफेयर सोसाइटी वेलकम द जेस्चर ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट फॉर हैविंग ए कंसल्टेटिव मीटिंग to discuss on the constitutional safeguards for the indigenous tribal people of the state. Perhaps this was long overdue considering the historical injustices meted out to the people of Arunachal Pradesh. Galo Welfare Society would like to submit our representation for kind consideration of the consultative committee for desired follow-up action. The Galo Welfare Society rejects, since this meeting has been convened on the issue of autonomous council. So straightway hum log mudde pe jate hain. The Galo Welfare Society rejects any attempt to create selective autonomous regions in the state. The proposal for creation of Mon Autonomous Council and Patkai Autonomous Council is racked off from time to time at several fronts and supported by successive governments, which GWS feels is not in the interest of the state. Moreover, state is yet to be brought under Sikh schedule. Thus, idea of creating autonomous council is not tenable until and unless state is brought under Sikh schedule. Therefore, the state government has to pursue for bringing the entire state under Sikh schedule. Thereafter, decisions for systematic and rational creation of autonomous councils have to be addressed considering the following facts. GWS strongly feels that selective approach of leveraging some regions without proper justification would lead to misunderstanding among various communities of the state. Moreover, the various communities living in the state do not have any clear-cut defined boundary for any particular tribe in our state. Once proposals for creation of autonomous council starts, there will be scramble among different tribes to claim and counterclaims on territorial expanses, which may lead to heightened communal frenzy and ultimately lead to showdown among the different competing tribes. And thus, the peaceful ecosystem of the entire state would vitiate and become irreversible. Such a proposition would lead to instability in the state and may become a troubled periphery for the entire country. Also, there are possibilities of bullying of the smaller groups by the larger groups in the imagined autonomous councils. As such, the deprivations will be gradually inflicted upon the minority groups within any autonomous council. Also, those without having autonomous council region will be deprived of the
fruits of development, which otherwise will be selectively allocated to the few those having autonomous region status. Such a trend would defeat the very idea of equitable growth and development paradigm. Therefore, GWS believes in the idea of Team Arunachal and for having a balanced regional development of the state through a policy of inclusiveness and not exclusiveness. Chairman, sir, I would like to repeat, GWS believes in the idea of Team Arunachal and not for having a and for having a balanced regional development of the state through a policy of inclusiveness and not exclusiveness. GWS believes there are many regions in the state which need attention and special focus for initiating dedicated development paradigm. It is pertinent to highlight that the special departments of Karmic Adhyatmic Affairs, that is DOKA, and the Department of Tirap, Changlang and Longding Affairs, that is DOTCL, have been created for Mon region and TCL region. However, there is no any policy imperative for the other regions besides Mon and TCL region in the state. Such preferential policy for some particular regions has not been objected so far by any groups in the state, despite having underdevelopment in their respective regions. Whereas, if comparisons are to be drawn, then GWS would like to highlight to the state government that the Galos living in the central districts of Arunachal Pradesh is one of the most deprived communities in the state. Being centrally located, the Galo districts are devoid of funding under BADP or MSDP under the Ministry of Minority Affairs. On the other hand, Tawang and West Kaming, that is Mon region, and Tirap, Changlang and Longding enjoys sufficient funding under BADP, MSDP, besides regular special budgetary allocations every year under this DOKA and DOTCL. Hence, if autonomous council is to be given after bringing Arunachal Pradesh in sixth schedule, the aspirations of Galo people for Galo autonomous council in central region is the fittest case for consideration. If a policy of accentuating the preferential status to Mon and Patkai region is pursued further by the state government, thereby granting selective autonomous council, then the state and central government are to justify the lack of parity and for having a stepmotherly approach to other stepmotherly approach to develop other regions of Arunachal Pradesh. In Article 371A, that is religious and social practices, customary law and procedure, administration of civil and criminal justice, ownership and transfer of land and its resources, it should be included in this 371H of Arunachal Pradesh. And if there is more to include, it can be included in this, then this should also be included in the statehood bill of Arunachal Pradesh. So earlier the speaker also said that the provision that is given to Andhra Pradesh should also be included here, which protects the job, facilities of indigenous people. Because of this lack of our right to our customary law, sometimes what happens? जब कभी हमारा inheritance का problem हो जाता है हमको, जैसे parental जो properties को divide करना पड़ता है, या marriage में घफला हो जाता है, court में जाना पड़ता है, या कभी आपका ये एडॉप्शन करते हैं आप बच्चे को, तो कोर्ट में जाना पड़ता है, तो सबसे पहले पूछता है आप कौन सा कम्युनिटी का है, आप कौन सा रिलीजन का है, तो हम कहता है हम बुद्धिस्ट है, ओ तब तो आपके ऊपर हिंदू का लॉ लागू होगा, ताकि हमारा अपना कस्टमरी प्रैक्टिसेस है, लॉ है, तो ये नहीं होता है, तो इनहेरिटेंस हो, एडॉप्शन हो, मैरिज एक्ट हो, बुद्धिस्ट के ऊपर हिंदू का लॉ लागू होता है, तो हमारा देश का कानून सर्वोच्च है, हम मानते हैं, तो इसको हम मानना पड़ेगा, लेकिन जब ये नागालैंड का प्रोविजन जो है वो हमारे यहाँ इंक्लूड हो जाने से, तो हमारा अपना कस्टमरी लॉ जो है के तहत हम फैसला कर सकते हैं, तो हमारा स्टैंड यही है इसके अंदर में कि जो प्रोविजन नागालैंड को दिया हुआ है, जो प्रोविजन मिजोरम को दिया हुआ है 371A के तहत, 371G के तहत, वो भी एच में लाया जाए, और उससे भी अगर और भी कोई प्रोविजन ला सकते हैं, तो हम रिक्वेस्ट करते हैं ग्रुप ऑफ मिनिस्टर से
कि वो भी वहाँ इंक्लूड करें और आंध्र प्रदेश का प्रोविजन भी इंक्लूड करें। तो आर्टिकल शेड्यूल 5 और 6 से, जहाँ के हम वी आर नॉट कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट, सो जहाँ तक हमारा अंडरस्टैंडिंग जाता है उसे ये मालूम होता है कि आर्टिकल शेड्यूल 5 में गवर्नर का पावर ज़्यादा है, सेंटर जो है प्रेसिडेंट के थ्रू या प्रेसिडेंट गवर्नर के थ्रू कंट्रोल करते हैं हमारा लैंड रिसोर्सेस लॉ एंड ऑर्डर को। तो यहाँ लिखता है स्पेशल रेस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ गवर्नर विद रेस्पेक्ट टू लॉ एंड ऑर्डर, गवर्नर का रेस्पॉन्सिबल होता है और इसमें गवर्नर जो है अपना इंडिविजुअल जजमेंट के मुताबिक फैसला करता है, वो कंसल्ट कर सकता है, एडवाइस ले सकता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का, लेकिन बट ही इज नॉट बाउंड टू दिस फॉलो द दिस एडवाइस ऑफ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, वो अपने इंडिविजुअल इसके जजमेंट के तहत वो फैसला कर सकता है। दिस जजमेंट कैन नॉट बी चैलेंज ऑन द बेसिस ऑफ गवर्नर दिस वन डेट वन, गवर्नर को ऐसे करना चाहिए था वैसे करना चाहिए था उसके ऊपर नहीं होता, तो उसका फैसला फाइनल है। तो ये थोड़ा कमियां है शेड्यूल 5 में। तो कॉन्स्टिट्यूशन का 6 शेड्यूल से क्या मालूम होता है हमको जो एक कॉमन मैन के तौर पर, तो इसमें ट्राइबल कम्युनिटी को ज़्यादा पावर है, इसमें ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या ऑटोनोमस रीजन दिया जाता है जहाँ में सीमित पावर दिया जाता है डिफरेंट कम्युनिटीज़ को। तो आप, मैं समय ज़्यादा नहीं लूँगा, जो अरुणाचल में जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जो डिमांड है, ये हमारा लेटर में क्लियरली ये सब्जेक्ट मेंशन नहीं था, सब्जेक्ट था कम्युनिटी शेप गार्ड ऑफ इंडिजिनस दिस कॉन्स्टिट्यूशनल शेप गार्ड ऑफ इंडिजिनस कम्युनिटी ऑफ अरुणाचल प्रदेश। इसलिए हमने जितना भी समय था इसके बारे में चर्चा किया, हमने विस्तार से अपने कम्युनिटी के साथ इसके बारे में चर्चा अभी कर नहीं पाया क्योंकि हम रिमोट एरिया का है, डिस्टेंस का और कम्युनिकेशन गैप होने के कारण पूरा कम्युनिटी का कंसेंसस नहीं ले पाए इसके ऊपर में। तो हम इसमें ये कहते हैं कि डेमोक्रेसी में, इन डेमोक्रेसी एवरीवन हैज़ राइट टू पुट फॉर देयर डिमांड बिफोर द गवर्नमेंट, उसका हक है, अगर डेमोक्रेटिकली विद इन द कॉन्स्टिट्यूशन कोई डिमांड करता है तो उसका हक है। और इक्वली दोज हु आर अपोजिंग दे हैव ऑल्सो इक्वली राइट टू अपोज, वो भी अपोज, उसका हक है डेमोक्रेसी में। तो अभी ताकि हमने इसको कंक्लूसिव हमारा कम्युनिटी के साथ इतना, क्योंकि सब्जेक्ट मैटर क्लियर नहीं था लेटर में इसलिए पूरा डिस्कस नहीं कर पाया, तो यहाँ स्टैंड इतना ही है कि वी रेस्पेक्ट बोथ द सेंटिमेंट ऑफ दोज हु आर प्रपोजिंग द ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, वी इक्वली रेस्पेक्ट द सेंटिमेंट ऑफ दोज हु आर अपोजिंग। तो इसके बारे में इतना ही कहना है क्योंकि कम्युनिटी के साथ गैप के कारण इतना पूरा विस्तार में, इसके बारे में तो विस्तार में चर्चा करना पड़ेगा अपने कम्युनिटी के साथ, हम एक दो एग्जीक्यूटिव मेंबर इसमें नहीं बोल सकता। तो इसलिए आवर स्टैंड इज दैट वी रेस्पेक्ट बोथ द सेंटिमेंट ऑफ द पार्टी हु आर प्रपोजिंग द ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट ऑटोनोमस काउंसिल एंड द सेंटिमेंट। The state government should first debate and discuss in the assembly for abrogation or amendment of Article 371H as discussed by all other CBO members, as this law does not safeguard the traditional rights over land and its resources, customary practices, etc. of tribes residing in Arunachal Pradesh. In contrast, the neighboring state of Nagaland has special protection granted under Article 371A and Mizoram under Article 371G. Respectively, whereas our state has been granted limited scope under Article 371H, GWS strongly feels the unfavorable laws which are not serving the interests of the people should be scrapped or amended, and better laws should be negotiated with the central government for the larger interests of the people. The state of Arunachal Pradesh should not be viewed from the prism of geopolitical considerations all the time. And the state legislators and members of both the houses have to strongly pursue the state government for more human legislations with explicit clauses for delineating the rights of the indigenous people over the resources.
if the central government is reluctant to amend 6th schedule and 371H, then the Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 needs to be strengthened by amendment with similar provisions and clauses of 6th. Answer. Subject is submission of objection letter on creation of autonomous council regions in state of Arunachal Pradesh regarding. Honorable Sir, with utmost respect, the ONGC Students' Union, in continuation to our last letter submitted to Honorable Chief Minister on dated 5th August 2020, wherein we had clearly opposed granting creation of autonomous councils, regions in state of Arunachal Pradesh. The reason behind our stand is that we observe it to be divisive in nature and it may segregate the long tribal bonding of our state. In our overall opinion, Arunachal Pradesh is a 100% tribal populated state and there should be a parallel address and execution of any kind of development package granted for our tribal interests and demanding autonomous region by certain sections of community contradicts the mantra of Pan Arunachal or Team Arunachal of our present government. When we go through with the proposed constitution of certain autonomous region, it expresses the limits of a property and land rights to a particular region and community bifurcating all other community of the state, which may directly push our state towards disunity and disharmony in near future. More importantly, we are too aware and understand ourselves that our state does not fall under the parameter of 6th schedule of Indian Constitution. As of reason, there is no any provision to demand autonomous region in our state. By the governor, who has been given the power to make rules for the 1st constitution of the district council. Then paragraph 3, powers of the district council and regional council to make laws. The regional council for an autonomous region in respect of all areas which such region and the district council for an autonomous district in respect of all areas within the district except those which are under the authority of regional council, if any, within the district shall have power to make laws with respect to allotment, occupation or use of setting apart of land other than any land which is a reserved forest for the purpose of agriculture or grazing or for residential or other non-agricultural purposes or for any other purposes likely to promote the interest of the inhabitants of any village or so-and-so. And then these are the powers of the council to make laws, the field of then the appointment of succession of chiefs or headmen, the inheritance of property, marriage and divorce, and social customs. Then paragraph 3 pertains to an additional power of the North Kachar Hill, so and so. 3A, sorry, and 3B, it's not that relevant, let us skip. Para power, it's important. Administration of justice in autonomous district and autonomous regions. शुरुआत से लेकर अभी तक जो अरुणाचल प्रदेश का जो कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रांसफॉर्मेशन है फ्रंटियर ट्रैप से लेके नेफा नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी उसका बाद यूनियन टेरिटरी उसका बाद 1986 स्टेटहुड तक जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में उन्होंने अरुणाचल के कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में कहा है शायद सभी का मालूम हो गया होगा. तो अभी मैं इस चर्चा को मैं ओपन करता हूं और मैं सभी सीबीओस का एक एक करके बुलाऊंगा. अभी अपना अपना मन रखिए, समय का पाबंदी है, हम इसलिए 10-10 मिनट सभी को दिया गया है. कोई अगर बोलने चाहते तो बोल भी सकता है, अगर नहीं तो किसी का अगर रिटर्न स्पीच है तो रिटर्न स्पीच को भी पर देना सकता है. तो पहले मैं बुलाऊंगा अरुणाचल इंडिजिनियस ट्राइबल फोरम
उनका प्रेसिडेंट को मैं बुलाना चाहूँगा। यहाँ में सभी उपस्थित लोगों को नमस्ते। रेस्पेक्टेड ऑनरेबल डीसीएम कम चेयरमैन टुडेज मीटिंग, ऑनरेबल कैबिनेट मिनिस्टर, लीगल टीम एडेड बाय एडिशनल एडवोकेट जनरल अच्छे कद एट्टे, ऑल द सीडीओस, स्टूडेंट फ्रेंड्स एंड मीडिया टीम्स। मुझे आज खड़ा के स्पीच देने में बहुत खुश है, क्योंकि आज पहला अरुणाचल में इतना बड़ा मीटिंग हो रहा है कि अपना अरुणाचल को बचाने का दाम में अपना अरुणाचल के लिए अपना अपना सोच को हर एक ऑर्गेनाइजेशन को यह बुलाया, तो उसके लिए मैं अरुणाचल गवर्नमेंट को बहुत बहुत आभारी हूँ। इस तरीका से बुलाते रहना है, इस तरीका से कंसल करते रहना है, क्योंकि अरुणाचल में ऐसे कुछ यूनियन अगर कुछ इशू उठाता है तो अच्छा के लिए होता है, लेकिन कभी कभी गवर्नमेंट चलाने वाला कंफ्यूजन होता है कि उसका इंटेंशन सही नहीं है। कभी कभी यूनियन लोग इंटेंशन गलत करके कोई भी ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट का खिलाफ में मूव करता है। तो मैं देखा है अरुणाचल में हर एक हफ्ता में, हर एक मौन में कोई ना कोई तीन ना चार इशू उठाता है। तो अरुणाचल ऐसे एक स्टेट है, हर या में क्लास एज 10 ईयर से लेकर 60-70 ईयर तक सब लीडर है, यहाँ सब कंट्रेक्टर है, एवरीबॉडी सब जानता है कि हम क्या है, बहुत जानता है। इस तरीका से अरुणाचल चल रहा है आज का दौर में। तो ऑनरेबल चेयरमैन, मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, आप सबका विचार में, आप सबका डिसीजन में दो पॉइंट है। ऑटोनोमस जो काउंसिल है, पॉलिटिकली वे में इसको क्रिएट किया गया था बिकॉज ऑफ तीरप एंड चंगलांग, लोंगडिंग एंड तवांग बोमडिला। तो उसी वक्त में इतना ब्लैकमेलिंग किया गया गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल को, ऑटोनोमस देने का बात किया गया। बाद में पता चला कि ऑटोनोमस देने के लिए सिक्स शेड्यूल होना पड़ता है। तब उसी वक्त में जो गवर्नमेंट चलाने वाला को अपना बचाने के लिए DOTCL आज का डेट में आपको दिया गया, डिपार्टमेंट ऑफ तीरप चंगलांग एंड लोंगडिंग अफेयर। उसी वक्त आपका अपना गवर्नमेंट चलाने के लिए डोका, डिपार्टमेंट ऑफ क्रिमिक एंड अडोइंग दिया गया। तो एक दूसरा में कितना ब्लैकमेलिंग करते रहेगा अरुणाचल, एक को तो शांति से चलाने दो। सीएम पोस्ट किसी का भी नहीं है, कोई ना कोई बैठेगा, कोई ना कोई बैठेगा, लेकिन अरुणाचल में इतना ब्लैकमेलिंग करता है कि सारा एमएलए, सारा मंत्री, मैंने मेरा बात नहीं सुनेगा तो आपको सीएम पोस्ट से नामा देगा। ये कब तक चलते रहेगा? इसका नतीजा आज हमें यह डिबेट करना पड़ रहा है। आपको पता है ऑटोनोमस नहीं मिलेगा, क्यों चिल्ला रहा है? या मैं पद का ही हो चाहे मौन हो, अरे ऑटोनोमस मांगना है तो दक्षिण नाचो जैसे आदमी लोगों को मांगने दो ना, ताकि आज तक यह रोज नहीं पहुंचता है। ताली जैसे को मांगने दो ना, जहां में हर एक चीज जो है आपका
डिबोमेन है, हर एक चीज आपका वहां में पहुंच जाता है। ऐसे लोग मैंने ऑटोनोमस मांगता है, तो डे वन से आप शुरू इसको अपोज किया है। 2003 में जो है इसको शुरू किया गया, तो अनलकीली लकीली उसमें आप शुरू का इलेक्शन आ गया अंडर द लीडरशिप ऑफ डोमिनिक टाडर माजी मार्जिंग। तो अपसु जैसे इलेक्शन डिक्लेयर किया उसी वक्त में असेंबली में जो असेंबली का डेट रखा है, तो उसी वक्त में पास हुआ, नहीं तो ये भी नहीं होना था। तो पास होने के बाद कितना साल चला गया, आज तक मिला है क्या? क्यों अपना आपको डिप्रेव समझता है? कौन सा जगह में आप बोल सकता है कि आप डिप्रेव है? अभी पद का ही अमाउंट कैपिटल में कौन मारा होता है? प्रोग्रेस डेवलपमेंट को कौन मान मांगा होता है? नहीं, अरुणाचल को छेड़खानी नहीं करना है। आपसु हमेशा अरुणाचल को बचा किया 1947 से लेकर आज तक बचा रहा है। पहले का जो इशू अलग है, आज का इशू अलग है। पॉलिसी मेकर में आपसु कभी भी किसी को भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, किसी को भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। आप अगर स्टेट को तोड़ने का बात करता है तो आपको आपकी करने के लिए भी क्षमता रखता है, कोई भी रिमोट नहीं होता है। तो इस तरीका से पॉलिसी मेकर में आप सुश्रेष्ठ होता है। आपको कितना डेवलपमेंट देना है, कितना डिस्ट्रिक्ट में कितना फाउंड देना है, आप सु का मेकर नहीं है, वो जितना इलेक्टेड बॉडी का ये इशू है, ये मेरा नहीं है। आप पद का ही वाला जो किस बेसिस में आप मांगा है, आपको क्या मंत्री नहीं मिलता है, आपका ऑफिसर नहीं मिलता है, आपका प्यून से लेकर चौकीदार से सब अपना कोटा है, आपका जमीन अपना है, आपका नदी अपना है, आपका जितना रिसोर्स अपना है, कौन आके कंट्रोल कर रहा है? वहां ऐसे हो रहा कि हमको ऐसे लग गया कि अरुणाचल में हम ये नहीं है, ये कुछ राइट नहीं मिल रहा है। आपके लिए डिस्ट्रिक्ट एंटरप्रेन्योर जो है इतना इसी मिलो गेजू बताया कोल दिया इसी सीएम का, जबकि तो बंदेरा तवंग में कौन सा वोल का आदमी आता हुआ, कौन सा जगह में आपको जो दिखाई देता है कि हम डिप्रेव है? आपका एक भी इंच का जमीन वहां कोई छीन रहा है? पटकाई में मौन में कोई नहीं छीनता है, अपना राइट अपना एंजॉय कर रहा है, अपना पास रख रहा है, आपका एवरीथिंग राइट जो है, जो भी स्टेट में राइट मिलता है आप अपना कंट्रोल में। तो इस तरीका से अरुणाचल को चेड़खानी मत करो। अरुणाचल में मैं तो हमेशा सुनता है कि 26 मेजर ट्राइब है, 100 ज्यादा सब ट्राइब है। मैं तो आज तक इसका भी एग्जैक्ट मालूम नहीं है कितना ट्राइब है, कितना सब ट्राइब है, असली में भी मालूम नहीं है। हमें जितना भी अब इतना बोर्ड लोग मालूम नहीं होगा एग्जैक्ट, मैं भी मालूम नहीं है। अरुणाचल में बहुत सब ट्राइब है, हम मानते हैं बहुत सब ट्राइब है, लेकिन बहुत सब ट्राइब क्या है? हमें जो है पॉलिटिकली को छोड़ के कभी कुछ इश्यू में इतना झगड़ा होता है? कभी नहीं हुआ है। इतना यूनिटी होके आया है, इतना अलग अलग भाषा है, अलग अलग कल्चर है, तब भी हम यूनिटी होके यहाँ बैठा हुआ है, अपना अपना राइट को एंजॉय कर रहा है, तब भी आप अपना आपको ये जो सुपर अपना आपको जो है डिप्रेस क्यों समझता है? ये मेरा सोच का बार है, कोई नहीं समझता है, क्योंकि बोलो कैपिटल में आना नहीं चाहता है, क्योंकि बोलो कैपिटल को डरता है। आप आके देखो ईरब चलना वाला, आके देखो आज बस्ती में जो 1000 और 1000 यूथ क्यों पड़ा हुआ है, आने से भी आपका ईरब चलना एमएलए और मिनिस्टर का घर में 20-30 आदमी जो है महीना भर बैठता है। कम से कम या आके दोस्ती करो या का लोगों को ढूंढो, अपना फ्रेंड सर्कल को ढूंढो, या किसी लड़की को लाइन मारी कर लाइन मार के लेके जाओ, रिश्ता बनाओ, या आपका लड़की भी यहाँ का लड़का को शादी करो। जब तक आप क्रॉस मैरिज नहीं होगा, जब तक आप जनने का कोशिश नहीं करेगा, जब तक अपना हिमो नहीं रखेगा, आप कैसे बोल सकता है कौन अच्छा है कौन खराब है? 2000 का पहले हम लोग अरुणाचली इंडिया में कौन सा जगह में था? मस्किल से जो है दिल्ली में जा इंस्टीट्यूशन में 10-20 स्टूडेंट होता था,
आज ऑल ओवर इंडिया में जो अरुणाचली से वाकालों को दोष कर रहा है वाका, और असम का अभी हेल्थ मिनिस्टर है उसको मैंने बोला इसको समझाओ असम आदमी को, हम लोग जमीन को दिन या रात में तोड़ा तोड़ा के चिंते रहता असम का आदमी, समझाओ वो कुछ मदर था, मैंने उसको भी वही स्कोर में कंप्लेन किया। तो इस तरीका से जा बोलना है लेकिन या कोई भी आके अरुणाचल को तोड़ मोड़ने का बात मत करो, कोई भी सीबीओ है मानेगा नहीं आप। तो इस तरीका से सर मेरा तो अपील है 371 जो एच में जो हम लोग को एडिशन चाहिए जो नागालैंड में जो लिखा है, हाँ एक ऑब्जेक्शन आ सकता है अरुणाचल जो है तिब्बत का बॉर्डर है, तिब्बत बॉर्डर में अरुणाचल को 100% राइट नहीं दे सकता है, लेकिन मेरा जो इकोनॉमिक राइट है डेवलपमेंट राइट है जो भी हम करना चाहता है जो इंडस्ट्री बना राइट है जो भी माने हमको राइट मिलना है तो यार क्यों नहीं देगा। इस तरीका से अरुणाचल कब तक पॉलिटिकलों का विक्टिम बनते जाएगा। और स्टेट गवर्नमेंट को मेरा एक रिक्वेस्ट है, आप अगर ऑटोनोमस अगर इस ये चीज को आज बैन नहीं करेगा किस किस को देगा, वो भी तो आप रेडी करना पड़ेगा, मौन को देगा तो आप इसी को भी देना पड़ेगा, इन्हें नहीं कर सकते आदि को भी देना पड़ेगा, पत्थाई को देगा तो मिसमी को भी देना पड़ेगा, आज देना है तो ये को मिस ये जो है कम सॉरी वो जो है सिंगपो क्लान को दे दो ना, सिंगपो सोसाइटी को। अरुणाचल में आज सिंगपो जो ऐसे एक डेंजरस एक पॉपुलेशन में फैल गया हमेशा खतरा है। तो आपका जो वांगचु नुक्ते तंगसा तुत्सा तो नहीं करता है ना, तो जहा डिप्राइव है जहा आदमी जो प्रॉब्लम हो रहा है इसको देने का बात करो ना, जहां में हम लोग से भी ज्यादा हाईटेक लो है वह क्यों मांग रहा है। इसलिए इस तरीका से मेरा इसमें स्टैंड है, ये जो सिक्स शेड्यूल को हम लोग ज्यादा बात नहीं करेगा लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन राइट को हम लोग को मिलना चाहिए। और लास्टली मेरा रिक्वेस्ट है ये अनऑफिशियली है, देखो इरप चांगलांगा लोगों में प्रेस स्टेटमेंट में आपसे दो तीन बार दिया है, मेरा समझ में आता है कि आप नागा हो सकते हैं और मेरा समझ में आता है कि आप नागा भी नहीं है। नागालैंड में कितना ट्राइब है आप मालूम है ना, कितना ट्राइब है नागालैंड में, बेनेला को नागा बोलते हैं लेकिन कितना ट्राइब है वहां भी तो कम से कम 40-50 ट्राइब होगा ना। अरुणाचल में कितना ट्राइब है चलो बोलते हैं 26 मेजर ट्राइब, 100 ज्यादा सब ट्राइब, कितना ट्राइब है अरुणाचल में, अरुणाचल में बेनेला को अरुणाचली बोलता है, इसमें आपको या वंगचू का नाम से रिकॉग्नाइज है, तंगसा का नाम से रिकॉग्नाइज, नुक्ते का नाम से रिकॉग्नाइज है, होलो का नाम से रिकॉग्नाइज है यार। आप किसी का कहने पर क्यों डरता है यार, किसी का दबाव में क्यों बोलता है, आपको या कोई दिन नहीं कटता है आप इसे मान लिखो, अपना मर्जी से डर के किसी का कहने पर डर के इतना तो क्यों डरता है। अरे एक को गाली देता तो सारा बस्ती जो है सारा इंटर डिस्ट्रिक्ट जो है आवाज उठाओ ना, एक ग्रुप यहाँ मर रहा है, एक ग्रुप जो आस रहा है, एक ग्रुप को वहां ठीक कर रहा है, चाहे आर्मी हो चाहे कुछ भी ग्रुप हो, सारा एक बस्ती जो आस रहा है, ऐसे मत करो, वन गो में जो है आप आवाज उठाओ, आपको कोई कुछ नहीं कर सकता है वन गो में। तो इस तरीका से आप अपना स्टैंड रखना चाहिए, हम मालूम है आप लोगों का क्या प्रॉब्लम है, हम समझ सकते हैं क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि गवर्नमेंट भी कुछ नहीं कर सकता है, ओपनली बात है कुछ नहीं कर सकता है। तो इस तरीका से अपना आपको कमजोर मत सोचो, आप वहां का जो लोकेलिटी है 97 में वहां में जो है ये जो है उस ग्रुप ने आके आपको जो माइंड को उल्टा पुल्टा कर दिया, उसका पहले आप इतना स्ट्रॉन्ग था अभी क्यों आप रिवाइव नहीं कर रहे हैं। इसलिए नागा इशू जो नागालैंड का रेस्पेक्ट में करता है, नागा का फायदा के लिए करता है, नागालैंड फायदा के लिए करता है, उसको हम लोग रेस्पेक्ट करता है, अपना इशू है, लेकिन अरुणाचल में वो नहीं चलेगा ना, और या चल रहा अभी तो आप लोग चलने दे रहे हैं। इसलिए जितना ऑर्गेनाइजेशन है नागालैंड का रेस्पेक्ट करो, लेकिन अपना जगह में
रहने दो। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि विभिन्न में अभी तानी खिलाने क्या हम लोग इसको ये करेगा क्या, हम लोग जो इसको जो अरुणाचल बोलेगा क्या? ए विभिन्न में जो है ये जो है मिसमी क्लान है, 70% पॉपुलेशन मिसमी है, क्या उसको अरुणाचल बोलेगा? वो भी मिसमी है, सब सेम है। अभी सालों का डिसीजन सालों का थाईलैंड में है, सारा ताई को यहाँ में अरुणाचल बोलेगा बोलेगा क्या? आपका वांगचू जो है कितना है ना म्यांमार में भी है, उसको भी अरुणाचल बोलेगा या नागालैंड बोलेगा? इसलिए इस तरीका से आप अपना आपको जो कमजोर मत सोचो, आप अपना जमीन में बैठा हो, अपना जो ताकत रखो, अरुणाचल को तोड़ मोड़ने का सिर्फ प्लान मत करो। इसलिए किसी बातों में आके मत करो, आप सु कभी भी मानेगा नहीं है, हम लोग देख रहे हैं। इसलिए यहाँ में जितना भी आया वाला को मेरा रिक्वेस्ट है कि आज का मीटिंग पॉजिटिव होना है और ऑटोनोमस को ब्लैंकेट बंद करना है अरुणाचल में, ताकि कोई डिवाइड फ्यूचर में नहीं होना है। तो इसलिए सर आज मैं हमको तो देख रहा है मोहन को या को आज ब्लैंकेट बंद नहीं करेगा, दे देगा तो नीकरण करण भी मांगना शुरू करेगा। सबसे पहले हम तो रिक्वेस्ट किया अटल सिंह नाथ चौहान को दे दो और ताली को दे दो, हमें कम से कम हम चैन खजो को भी दे दो, वो भी लद्दाख को दे दो, अरे जहाँ प्रॉब्लम है बोलने दो। इसलिए हम चाहते हैं कि अरुणाचल का डिवाइड कोई नहीं बन के आज ब्लैंकेट बनके एक वन पॉइंट रेजोल्यूशन करके जाना है। और इतना बोल के मेरा ये जो समाप्त करता हूँ, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। जो काउंसिल उनका प्रेसिडेंट को बुलाना चाहूँगा, वो अपना बातें मंच पे आके रखे और एड्रेस किसी को नहीं बोलना है, 10 मिनट का अंदर बोलना है, समय को ध्यान देते हुए। वंचो काउंसिल त्रिपुरा एंड मिजोरम, द शेड्यूल एरियाज आर डिक्लेयर्ड बाय द प्रेसिडेंट अंडर द पार्ट सी ऑफ द 5th शेड्यूल। सो फार दिस इज एप्लीकेबल टू ओनली 10 स्टेट्स ऑल ओवर द कंट्री, दैट इज द आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा एंड राजस्थान। देन आई प्रोसीड टू द लॉज रिलेटिंग टू द सेफगार्ड ऑफ अरुणाचल प्रदेश। मैक्सिमम ऑफ एज ए इंडिजिनियस पीपल वी नो दीज लॉज स्टिल, एंड आई जस्ट like to highlight it. First one is the Bengal Eastern Frontier Regulation 1873, Regulation 5 of 1873. पहले हम जब बचपन था तो पांचों डिस्ट्रिक्ट था, कामेंग, सियांग, लोहित, तिराप, सोनसरी। तो पांच डिस्ट्रिक्ट से अभी 1:5 मैंने हिसाब किया कि 25 डिस्ट्रिक्ट हो गए हम लोग का। तो इसी टाइम में जब हम लोग क्लास 4-5 था, उसी टाइम में एक गाना सुना था, कामेंग सियांग लोहित तिराप सुवनसुरी है, ये गाना हमने सुना था। लेकिन अभी भी नहीं मरा है ये गाना, जिंदा है और हम लोग एक साथ है। लेकिन जैसे एक फैमिली में पांचों भाई होता है तो बड़ा होने से अलग अलग होना ही पड़ता है नेचुरली। छोटा भाई आखिरी जितना भी हो प्यार मोहब्बत दे। मेरा भी अभी 6 बच्चा है, हम भी बच्चा का बाप है, एक को शादी दी है, मेरा बेटी मेरा गोद में था, हम नहीं सोचा था ये मेरा शादी ब्याह हो जाए, लेकिन हम शादी ब्याह दे दिया, वो बच्चा भी हो गया, ये तो दस्तूर है। कोई नहीं चाहता है कि अपना भाई को अलग करे, लेकिन ऑटोमेटिकली वो तो नेचुरली हो जाता है। हम लोग भी तो अभी 1972 में जब हम लोग का टेरिटरी हुआ तो टेरिटरी का पॉपुलेशन में नहीं रहा, अभी स्टेट पॉपुलेशन में आ गया। ठीक है, जो भी स्टेटहुड ले लिया, कुछ गलतियां हुआ, उसी टाइम का आदमी को भी नॉलेज उतना ही होगा, हम लोग उसको भी ज़्यादा डूब नहीं ठहरा सकते हैं क्योंकि उसका नॉलेज भी उतना ही सीमित होगा। अभी जो कंप्यूटर युग है,
अभी मतलब इसका हम लोग भी जबरदस्ती अभी मोबाइल चलाना सीख गया, बहुत मुश्किल से सिखाया जैसे तैसे, लेकिन अभी भी नहीं सीख पा रहे। लेकिन अभी जो छोटा छोटा बच्चा है क्लास 4-5 हम लोग को सिखाते हैं पापा ऐसे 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 टुक टक करके ओपन करके दिखाता है। जमाना के साथ साथ कुछ चेंजेस तो होगा, इसके लिए ज़्यादा इतना दुखी होने का भी बात नहीं है। और PADC के डिमांड जो था हम लोग का अरुणाचल रहा है पहले से, नेपाल हुआ, तेतरी हुआ, स्टेट हुआ, तभी भी अभी भी अरुणाचली वासी है, अलग अलग ट्राइब है इसमें। जब आप सो प्रेसिडेंट साहब ने बोला है यहाँ में 25 मेजर ट्राइब्स है और 26 और 125 से ऐसे सुना था हमने कि सब ट्राइब है, तो उसमें नुकते तंगसा वंचो हम लोग मतलब ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ द अरुणाचल प्रदेश। अनफॉर्चुनेटली हम लोग बर्मा बॉर्डर नागालैंड बॉर्डर में, अनफॉर्चुनेटली बताता हूँ, कोई अदरवाइज लेने का नहीं है, फॉर्चुनेट नहीं है हम लोग, अनफॉर्चुनेट है कि जो सर्कमस्टेंसेस हम लोग ने जो ग्रीवेंसेस जो जो प्रॉब्लम जो कॉन्सिक्वेंस हम लोग ने फेस किया। हम वहाँ में है अभी, हम 1993 से हम जिला में था, कितना स्ट्रगल किया, कितना मतलब ये किया, लेकिन नहीं सीखा। आप खुद ने भी बोला कि आपका जवाब नहीं दे रहा हूँ, लेकिन हम लोग को जो ऑटोनोमस मांगने का मकसद ये था कि हम लोग का लड़का लोग जो स्टीम में जाता है कहाँ दूसरा अंडरग्राउंड में जाता है, इसलिए कैसे रुके, डेवलप कैसे करें, अनएम्प्लॉयमेंट जो क्लास 6-7 पढ़ के तो एम्प्लॉय भी नहीं दे सकता है, पूरा बोलने से कोई कोई बच्चा तो मानता नहीं है, तो ऐसे ऐसे मतलब उल्टा पुलटा होकर जाता है, कोई पॉलिटिक्स में डिप्राइव होता है वो पार्टी चला जाता है, इजी है बर्मा इतना सामने है, तो उसको रोकने के लिए हम लोग क्या करेगा बोल के ये स्टेप लिया था तिराप चांगलांग लोंगडिंग ने। तभी भी हम लोग ने 14 साल इसका मांग किया, तो वेरियस मतलब इसका 6 शेड्यूल में नहीं था, तो गलती किसका था वो तो गवर्नमेंट मिशनरी को मालूम है कि वेरियस मतलब 6 शेड्यूल में ही नहीं था अरुणाचल, तो हम लोग मांगते मांगते 14 साल बीत गया, मतलब 14 साल का एक लड़का मैट्रिक देने का लायक हो जाता है, लेकिन उतना दिन हम लोग ने छेला है। तो उसमें हम लोग लेट 90s से अभी तक हम लोग ने कितना खोया कितना पाया वो तो हम लोग रहने वाला ही मालूम है। वहाँ मेरा दोस्त मेरा साथी मेरा भाई हमने खोया, आप लोग ने नहीं खोया। दिन रात हमको नींद हराम होता है, हम लोग को होता है, प्रॉब्लम हम लोग फेस करता है, तो इसके लिए हम लोग को मतलब डेवलपमेंट के लिए या पीस के लिए मेन जो है पीस के लिए जितना भी आप डेवलपमेंट दो, अभी भी गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल DOTC कुछ दे रहा है इंसेंटिव, वो भी लेप्सेबल है, नॉन लेप्सेबल भी नहीं है, लेप्सेबल है, लेकिन सुनने में तो सुनता है कि यह DOTCL मिलता है DOTCL मिलता है, लेकिन ये तो नॉन लेप्सेबल नहीं है, लेप्सेबल है, अगर काम नहीं कर पाता है तो उसका रिटर्न भी हो जाता है पैसा। तो इसलिए प्रॉब्लम हम लोग फेस कर रहे हैं वहाँ का, इसलिए हम लोग ये कदम उठाया था, लेकिन ये 6 शेड्यूल में नहीं बोलते हम लोग को नहीं होगा बोल के डायरेक्ट बोल लिया कि ये हो गया। फिर इस बार ये बात फिर हम लोग रिलेशन आया तो इसलिए बुलाया, थैंक यू कि हम लोग अपना मंच अपना जो इच्छा एक दूसरा को सब जाति को वंचो पिया में हम कुछ आप लोग को भी सुनाना सके बोल के जय बोल अच्छा मंच मिला है। तो ऐसे खत्म होने से रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ ऑल कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन टू पार्ट इन अ ब्रेनस्टॉर्मिंग डिस्कशन ऑन स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस एंड फ्यूचर रेमिफिकेशन ऑफ द डिमांड फॉर एसोसिएशन ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल in the state, and of course with few reservations, we concluded with a unanimous voice for no division of Arunachal Pradesh. The members were of the unanimous views that there is no justification from any angle, socio-cultural, economic, political or developmental aspects to prompt demand for autonomous region
and thus the members accord in unison that the unity and integrity of the state shall not be compromised at all costs for ensuring an inclusive growth, and demand for Deputy CM, come Chairman, Honorable Ministers, come members, respected Member Secretary, respected panel of learned advocates, my CBO colleagues, my dear student friends, youth friends, all social organizations, civil societies, ladies and gentlemen present. I am Gautam Borang, Vice President East AITF. Unfortunately, our president is not keeping well, so I represent him. From AITF, we have Vice President Tar Tabin West, then Muntu Musang, General Secretary. To begin with, after this incident regarding Autonomous Council, AITF invited an emergency meeting. All the federating CBOs present there, and we have taken a consolidated decision. So I would like to read out what we have written out based on that minutes. Honorable Sir, this is to inform you that an emergency meeting of Indigenous Tribes Forum was held on 8 August for discussion pertaining to Tawang Resolution of 29 July and reactions of the CBOs, civil societies, followed and press conference of Honorable Chief Minister on 5th August regarding demand for non-autonomous council, which was enacted making it applicable to the district of Kamrup, Darang, Nogaon, Sipsagar, Lokhimpur, Garo Hills, Khasi Hills and Jhentia Hills, Naga Hills, Kachar. The Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 made it lawful for the provincial government, this has been substituted by the state government, to prohibit all citizens of India or any class of such citizens by the notification from going beyond such line without a pass under the hand and seal of the chief executive officer of such district or such other officer as may be authorized to grant such pass. Regulation 7 of the Bengal Eastern Frontier Regulation provides that it shall not be the lawful for any person not being a native of the district comprised in the preamble of this regulation to acquire an interest in the land or the product of land beyond the said inter-land permit without the sanction of the state government or such office of the state government, officer of the state government, as may be appointed on this behalf. Though the BFR 1873 is a constitutional law, it's a pre-constitutional law. However, in terms of Article 372 of the Constitution of India, the same continues to be in the force in the state of Arunachal Pradesh. Let us go through the Article 372. Reports on 28/7/1947 to the Chairman Advisory Committee on the Fundamental Rights, Sri Vallabhbhai Patel, briefly stated the special needs and circumstances of the Hill people as understood by Bodoloi Committee were. I have given it a sort in the TV a screen. I'll just elaborate it. The Hill tribes of Northeast India were a class by themselves with their roots largely in their own culture.
They should not therefore be assimilated. They could, however, be the integrated, but the integration should take place through a gradual process. This is one of first recommendations of the subcommittee, Bodoli committee. Second, a distinct barrier was deliberately maintained between the hills and the plains throughout the British rule, which could not be wiped out instantly. Some of the hill tribes inhabited frontier areas of strategic importance and often they looked beyond the borders for racial and cultural affinities. A delicate handling of the situation was therefore necessary. The hillmen were in need of the protection of their scarce land and meager resources against unscrupulous traders and moneylenders from the plains. Some of the social customs and indigenous institutions of the tribal communities that constitute the very fabric of their fairly democratic social order need to be preserved. Hill areas were petty backward compared to the plains. The greatest need was to promote political integration through an accelerated pace of economic development of the hill areas, which called for the provision of liberal grants by the center and the state governments. On the principle that local customary laws should be interfered with as little as possible, and the tribal council and courts should be maintained, it was recommended that the hill people should have a full powers of administering their own social laws, codifying or modifying them. And accordingly, recommendations by the subcommittee were considered by the Constituent Assembly on 5th, 6th and 7th September of 1949. And after extensive debate, the draft constitution was adopted with the various amendments and the 6th schedule as it finally emerged on place in the constitution containing 20. Just repeated when I started my presentation, I think the sound was not clear, my voice was not clear. I just want to put on record that as the Honorable Chairman has already said, the Honorable Group of Ministers want to listen to you, your deliberation. I, being a senior additional advocate general of the state, assisted my learned friends, were here today to place the provisions of the law or the constitutional provision as it stands today, and were not here to give any opinion in this August house, August gathering and deliberation, except for a queries so far as it relates to interpretation of the provisions of the Constitution. I don't think it is required today. And we are not expressing any opinion either on behalf of any association or organization. I stand here with you, assisted by my group of panel lawyers, which has been constituted by me on request of the, as asked by the government. So there should not be any misinformation and misunderstanding. And by virtue of all senior additional advocates that I am standing before you. And this I am placing where we have been assigned to place so that it may help you to come to a fruitful discussion, to deliberate, and it may give some inputs to the stakeholders to deliberate on the issue. Thank you. Yes, district. As on that initially the Tripura was not under the 6th schedule. After the amendment, as per the records, more than 70% of the tribal areas is under the 6th schedule in the state of Tripura. Then part 3, that is for Mizoram, that is Chakma district, the Mara district, the Lai district. Then paragraph 21 is for Mizoram and 20 B, A, B, same, this is not an important, let us skip. Then the paragraph 21 is important. It is the amendment of the schedule. You know, the provision of 6th schedule can be and has been amended in different ways. 3 types of amendment can be done in the 6th schedule. By the constitutional amendment, by following the procedure laid down in Article 368 of the Constitution. Second, by an ordinary parliamentary legislation as provided in paragraph 21 of the 6th schedule.
and by the notification issued by the governor under para 1(3) of the 6th schedule, resulting in amendment to that table appended to the paragraph 20 of the said schedule. I just would like to highlight that paragraph 21. The paragraph 21 was inserted with the idea that the amendment of the schedule shall be deemed as amendment of the constitution for the purpose of Article 368 and was to make the process of amendment of the schedule easy. Meaning thereby paragraph 21 was inserted for the purpose of making amendments to the provisions of the schedule. Paragraph 1(3) is a provision which provides that any order made by the governor under this sub-para may contain such incidental consequential provision, including any amendment of para 20 and of any item in any of the parts of the said table as appeared to the governor to be necessary for giving effect to the provisions of order. It is clearly seen from the above that it is evident that for any new area is to be included in the 6th schedule, the same can be only done by way of constitutional amendment by following the procedure laid down under Article 268 of the Constitution. I cannot elaborate the procedure as you all, some of you may know. It's a Google Earth. It's a cumbersome procedure, 368, and yet the category of decision, the Honorable Apex Court, how the amending power under 368 is there, and it's a stand position. In future, when there is, a requirement, we'll place it. Today, it's not that important. That's why we skip this procedure. Now another aspect, because these are को मिल रहा है, कॉपरेट कर रहा है, तो इतना तक तो प्रॉब्लम नहीं है ना, जो बोलने वाला बोलेगा, अपना काम करो ना, अपना आपको डिप्रेस हमेशा सोचते रहने से थोड़ी होता है, इसलिए ऑटोनोमस जो डिस्ट्रिक्ट है, खाप भी मत देखो, होगा भी नहीं, कोई भी मांगो होगा भी नहीं, अब सुस्टेन है, ए वन से ये होगा ही नहीं, ये आपसू का स्टैंड है, होगा नहीं है, बार बार मैं बोल रहा हूँ, हिम्मत भी मत करो और फायदा भी नहीं है, चिल्ला के फायदा भी नहीं है, हजारों मरने से भी कुछ नहीं मिलेगा। सेकंड पॉइंट जो है, हमारा अरुणाचल में इस तरीका से जी रहा है कि मैं सब कुछ का लैंड राइट मेरा है, एयर राइट मेरा है, वाटर राइट मेरा है, लेकिन हम मेरा बोल के भी हम चौकीदार लगता है, अपना आप चौकीदार है, मेरा कुछ राइट नहीं है। तो 1986 में जब मिजोरम अरुणाचल को स्टेट उद्दे दे रहा था, स्टेट रिकमेंड कर रहा था, मिजोरम का लोग जाके कलकत्ता में जाके अपना रिप्रेजेंटेशन डाला है, मेरा राइट को आपको देना है, अरुणाचल को बुलाया कोई नहीं गया। तो इस तरीका से जितना भी पॉलिटिशियन है, जो भी फॉर्मर लोग है, उसका मिस्टेक जो आज बहुत भारी पड़ रहा है, आज हम लोग डिस्कस करना पड़ रहा है। तो इसलिए ऑनरेबल चेयरमैन को मेरा रिक्वेस्ट है कि इसको स्ट्रॉन्ग एक हाई पावर कमिटी बनाना चाहिए, मेरा राइट नाम को देना चाहिए। आज हमको हाइड्रो पावर खोलने के लिए दिल्ली से परमिशन, हाईवे बनाने के लिए दिल्ली से परमिशन लेना पड़ता है, आज सब कुछ राइट जो है दिल्ली वाला है। तो इस तरीका से हम लोग को यहाँ में कुछ भी राइट नहीं दिया गया है, ये बहुत दुख का बात है। आज हर एक स्टूडेंट पूछता है कि हम लोग का राइट क्या है कॉन्स्टिट्यूशन में, क्योंकि आजकल नेट में कॉन्स्टिट्यूशन राइट जो पूरा मोबाइल में ही मिल जाता है। तो हम लोग को राइट नहीं देने का रीजन जो है क्या था, इसलिए जो लीगल जो टीम का जो आगे देखा है, तो अभी 6th शेड्यूल का भी बात करता है, 5th शेड्यूल का बात करता है, अरुणाचल कौन सा शेड्यूल में है आज हम पूछता है लीगल टीम को, हमको तो देखना नहीं है, अरुणाचल कोई भी शेड्यूल में नहीं है, कम से कम बाकी लोग तो 5th में 6th में है ना, अरुणाचल कौन सा शेड्यूल में, कोई रिकॉग्नाइज नहीं है, कोई रिकॉग्नाइज नहीं, हम देखा ही नहीं दे रहा है, इसका एग्जैक्ट पॉइंट नहीं मिल रहा है। तो 6th शेड्यूल देना नहीं देना वो आप सबका इतना श्रेष्ठ चीज नहीं है, नहीं देने से भी चल जाएगा, लेकिन
कॉन्स्टिट्यूशन राइट जो आपको मिलना चाहिए, पक्का मिलना चाहिए। सिक्स शेड्यूल कोई इम्पोर्टेंट इतना नहीं है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन राइट जो है हम लोग का बहुत बड़ा पॉइंट है। तो 371A, 371G, 371H का आज कंपेयर कर रहा है। आपको तो नहीं लगता है कि 371A में ही देना है, 371G में ही देना है, हमको 371 का एच में ही बस अपना राइट को जो एडिशन कर दो ना, क्या फर्क पड़ता है। एच में जो लिखा गया गवर्नर को पावर दिया, स्पेशल पावर दिया गया लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम का, जो स्पेशल जो गवर्नर को स्ट्रॉन्ग पावर दिया गया उसको जो है मॉडिफाई कर देना एच में, मेरा लैंड राइट, एयर राइट, वाटर राइट, जो भी राइट मिलना है आपको देना है, बस थोड़ा सा एडिशन कर देना है। इसको क्यों नहीं करेगा, एक स्टेट को, एक 100% ट्राइबल स्टेट को क्यों राइट नहीं दिया जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, क्यों नहीं देगा। इसलिए मैं तो लास्ट टाइम सीएबी का मीटिंग में भी मैं अमित शाह को मैं खुद सर भी था, डीसीएम सर भी था, मैं अमित शाह को ही बोला है, जब हम लोग जो है कैंपिंग करते समय दिखता था दिल्ली वाला, दिल्ली वाला, दिल्ली वाला, दिल्ली वाला, तो कांग्रेस गवर्नमेंट में गाली देता, आप अभी दिल्ली वाला में पहुंच गया तो सीएबी जो दिल्ली वाला जो क्यों हम लोग को नहीं पहुंचता पूछता है, अभी नॉर्थ ईस्ट को क्यों माना है जबरदस्ती कंपील कर रहा है कि सीएबी लागू करना है। दिस वन इज फॉर नागालैंड, दैट इज आर्टिकल 371A वाज इंसर्टेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन बाय 13 अमेंडमेंट ऑफ एक्ट ऑफ 1962 after the state of Nagaland Act 1962 was enacted to establish the state of Nagaland. Article 371A provides special provision in respect to the state of Nagaland for protection of the religious or social practices, customary law and the procedure, administration of civil and criminal justice, and ownership and transfer of land and its resources. An act of parliament in respect of these items shall apply only after the legislative assembly of Nagaland decides so by a resolution. The State of Nagaland Act 1962 was pursuant to a 6-point agreement arrived at 16-point agreement arrived at between the Naga People's Convention and the Government of India in July 1960, where under it was agreed that the Naga Hills Twensing area, Nagaland, which was then a part of the tribal areas within the state of Assam, should be formed as a separate state, is to be known as Nagaland. It's on as per the records documented, as per the constitutional provisions. Article 371A, inter alia provides under Article 1A that no act of parliament in respect of religious or special practices of the Naga customary law and the procedure, administration of civil and criminal justice involving decisions according to the Naga customary law and ownership and transfer of land and its resources shall apply to the state of Nagaland unless the legislative assembly of Nagaland by resolution so decides. Further, under sub Article 2 of 371A, the Governor of Nagaland has been given special responsibility with respect to the law and order in the state so long as internal disturbances occurring in the, it continues. Then let us go to the Article 371G, special provisions with respect to the state of Mizoram. This article was inserted in Constitution by the 53rd Amendment Act of 1986 with effect from 20th February 1987. Article 371G provides special provisions in respect to the state of Mizoram for protection of the religious or social practices, customary law and procedure, administration of civil and criminal justice according to customary laws and ownership, and transfer of land. An act of parliament in respect of these items shall apply only after the legislative assembly of Mizoram decides so by resolution. The difference between the Mizoram, the special provision with regard to Nagaland and Mizoram is the transfer of land. Everything is same, but except other than its resources.
Mizoram has not been provided the protection of its resources, whereas Nagaland has. But Puducherry Pradesh was formed comprising of the territories which immediately before that they were comprised in the tribal areas specified in Part B of the table appended to Para 20 of the 6th schedule, and known as NEPA. Thereupon, this said territory ceased to be part of 6th schedule of the Constitution. Finally, market. The said territory ceased to form part of the 6th schedule of the Constitution. The governor of Assam, who until then administered the area as an agent of president, under Para 18.2 also ceased to function as such. On August 15, 1975, the provisions of the Government of Union Territories Act 1963 were applied to the UT of Arunachal Pradesh, and the former Pradesh Council became its provincial legislative assembly, and the Council of Ministers was sworn in. Arunachal Pradesh attained statehood on 20 February 1987 by the State of Arunachal Pradesh Act 1986. And the Constitutional 55th Amendment Act of 1986 by inserting the Article 371H, which I'll be dealing with later. Though the state of Arunachal Pradesh was a tribal area under the 6th schedule of the Constitution, however, the provisions of the 6th schedule were never applied in the said area. It ceased to be a part of 6th schedule after being formed as Union Territory under Section 7 of the Northeast Areas Reorganization Act 1971 on 21st January 1972. Then let us analyze the sixth schedule में आता है तो एक ट्रायल भी होगा मुंबई एयरपोर्ट का कर रहा है वहां पर वो कितना अच्छा है कितना खराब है सुना है इसमें खराब भी है लेकिन वो अपने पर डिपेंड करता है अगर आप लोग करप्शन करेंगे तो जो है वो पूरा डिफाइन हो जाता है आपने डिजर्व भी करना पड़ता है तो इसमें कोई हम लोगों ने बहुत जगह में जाकर देखा है तो कुछ कुछ अच्छा है खास करके अपना कल्चर अपना लैंग्वेज अपना कस्टम ट्रेडिशन को प्रिजर्व करने के लिए वो हम लोगों ने सोचा है और किसी से बात करने का नहीं क्योंकि गवर्नमेंट यही होगा हमारा वहाँ से भी एमएलए और एमपी बन के आएगा वहाँ सिर्फ एक ZPM जो है वो काउंसिलर बन जाएगा और बन जाने से और तो कुछ भी नहीं है तो इसीलिए आप लोग पुनर्विचार कीजिए और सपोर्ट कीजिए क्योंकि ये तो बहुत पुराना है सेंटर में जा चुका है और सेंटर से होगा नहीं होगा वो कहना बहुत ही मुश्किल है लेकिन आप एकदम आउटडेटली रिजेक्ट मत कीजिए उसके बारे में आप विचार कीजिए स्टडी कीजिए रिसर्च कीजिए इसके बाद फिर आपको एक डिसीजन में पहुंचेगा कि हाँ ये जो है अरुणाचल के लिए खराब है या अच्छा है वो दिखेंगे और हम लोगों ने जो मेमोरेंडम सबसे पहले दिखा 2003 में लिखा उसमें हम लोगों ने बोला है कि कौंसिल अरुणाचल में सिक्स शेड्यूल को लाइए और बेसिंग ऑन दैट हमको जो है ऑटोनोमी दीजिए हम यही बोला था सिक्स शेड्यूल नहीं होने से वो नहीं होता इसलिए हम लोगों ने हमेशा बोला अरुणाचल में सिक्स शेड्यूल दीजिए किसी ने बोला कि सिक्स शेड्यूल सिर्फ दो जगह में कैसे होगा सिक्स शेड्यूल स्टेट में आएगा तो सिक्स शेड्यूल का अभी जगह मेघालय में आया आपका मिजोरम का बात बोल रहे हैं हम आसाम का बात बोल रहे हैं त्रिपुरा का बात बोल रहे हैं तो वो तो वहाँ काउंसिल का नाम नहीं बोल रहा ना वो तो स्टेट में आता ना तो इसलिए कुछ कुछ चीज़ हम लोगों का जो है थोड़ा थोड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग भी होता है तो सब लोग स्टडी कीजिए और देखिए अगर ये सबके लिए ठीक है तो जरूर सपोर्ट कीजिए धन्यवाद दुर्जवांग दिखलो एंड सुनील बाचुंग जनरल सेक्रेटरी एंड मायसेल्फ आदु खानम चेयरमैन ऑल बुकिंग सोसाइटी सर हम जो कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं उसको बोलते हैं बुगुन अगर शेड्यूल ट्राइब का बात किया जाए अरुणाचल शेड्यूल ट्राइब होल्डर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का था जो था 1950 से हमारा खावा बोल के रिकॉग्नाइज था पर आबादी के लिहाज से अगर देखें तो चलो अभी बोलने के लिए भी शर्म लगता है लगभग हार्डली 2-2.5 हज़ार का होगा करंटली आबादी को मद्देनजर डिलिमिटेशन कमीशन ने जब जब आया लेजिस्लेटिव पावर का सबसे पहले बात करते हैं हम लोग को मेरे प्रीवियस स्पीकर ने भी बोल दिया कि एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी अंदर में किसी न किसी मेजर कम्युनिटी का अंदर डाल देता है हमारा इतना कम इंडिजिनस पॉपुलेशन है भले आप किसी का साथ भी डाल दो हम माइनॉरिटी रह जाता है और एग्जीक्यूटिव की बात तो एग्जीक्यूटिव पावर का वो तो बात तो बहुत दूर का बात है कि हमको यहाँ पर एक साथ
सभी कम्युनिटी के साथ में और गैलेक्सी ऑफ मिनिस्टर्स का बीच में आकर के अपना जो विचार है उसको पेश करने का मौका मिल रहा है, तो ये बहुत ही एक हिस्टोरिक दिन है। आज का जो मीटिंग है, मेन था कि हम लोग जो है संविधान के जो जो हमारे जो ट्राइबल जो है इंडिजिनस पीपल है उसका सेफगार्ड और प्रोटेक्शन के लिए क्या क्या चीज़ है उसके बारे में हमको डिस्कस करना था। वो सुबह बहुत ही सुंदर ढंग से पूरा डिस्कशन हुआ और जानकर लोगों ने अपना अपना पॉइंट रखा है। मैं पूरा उनके साथ सपोर्ट करता हूँ कि अरुणाचल में सचमुच में जो जो अच्छा चीज सिक्स हो गया, फिर आर्टिकल्स आपने 71A G और बी ने डी और एफ जे तक गिना है, तो वो सब पूरा जो भी हमारा फायदा का है उसको ले आने से ठीक है। अभी जहाँ तक ऑटोनोमी का बात है, जो मन ऑटोनोमी का बहुत ही चर्चा चला है, उसमें पहले तो ये सबसे बड़ा बात ये हो गया कि पेंडेमिक के टाइम पर हमने एक मेमोरेंडम क्यों दिया, ये बहुत ही एक जोर से चला है। लेकिन फिर देखिए जब चीफ मिनिस्टर कहीं जाता है, मेरे ख्याल से पेंडेमिक टाइम पर किसी ने उस जगह में उसको मेमोरेंडम नहीं दिया, ऐसे कभी नहीं होता है। किसी ने स्कूल अपग्रेडेशन का, किसी ने डिस्ट्रिक्ट के लिए, किसी ने कोई हॉस्पिटल के लिए, डॉक्टर के लिए जरूर दिया हुआ है, लेकिन हमारा जो दौर में आया है उसको जो है सोशल मीडिया में चला गया, इसके बाद में ये बहुत जोर से चर्चा हुआ। लेकिन वो चर्चा होने से हमारे लिए फायदा ही हुआ है, इसके वजह से आज हम लोग सब यहाँ पर मिल करके बातचीत करने का मौका मिल रहा है और एक दूसरा का जो अपना अपना विचार है, जो अपना डाउट्स है, उसको पूरा क्लियर करने का हमको मौका मिल रहा है। देखिए जब हम मन ऑटोनोमी या पटके ऑटोनोमी की बात करते हैं तो हर कोई ये कहता है कि मन एरिया जो है बहुत ही डेवलप्ड है, तो डेवलप्ड का यार्डस्टिक थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि वहाँ पर अगर एक पक्का घर बना दिया या आपका पत्थर का घर बना दिया तो वो क्या सच मुझ में वो डेवलपमेंट है, क्योंकि वो तो घर में आने से पहले से हम पत्थर का घर में बैठते हैं, वो मेरा मजबूरी है, ठंडा है, ठंडा का अंदर नहीं बैठ सकता, चांग घर बना के उसमें नहीं बैठ सकता, हवा आता है पूरा बर्फ गिरता है तो उसमें तो वो नहीं हो सकता, तो वो डेवलपमेंट नहीं है। तो टाउनशिप में तो देखा, आप ईटानगर में भी देखिए, ईटानगर में अपना अपना इंडिविजुअल का घर बहुत है, तो सिलेक्टेड पीपल आकर के घर बनाए, तो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में भी RCC बिल्डिंग्स होंगे, लेकिन दूर दूर गांव से आकर के जो जो लोग थोड़ा सा जिसके पास पैसा है उन लोग आकर के वहाँ बनाए हुए, तो वो एक चीज है। तो इसमें जो है आपका इस तरह से नहीं करना है, क्योंकि हमारा देखिए हमारा इसमें जो है एजुकेशन जो है में हम लोग बहुत ही बैकवर्ड है, और हम लोग माइनॉरिटी, इतना माइनॉरिटी है, पूरा 6 ट्राइब्स मिल करके भी हम अरुणाचल का 9.68% सिर्फ पॉपुलेशन है, हमारा 6 टाइप मिल के सिर्फ उतना ही है। तो आप लोगों को इसके बाद में आप ये कह रहे हैं कि हम जो है इसको बंटवारा करना चाहता है, डिसइंटीग्रेशन करना चाहता है, वो एक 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 ब्लेम आया है। ये तो अभी हम लोग सबको देखना है, अभी हम लोग 21st century में है, हम लोग पूरा देखना है कि इससे डिवाइसिव हो रहा है नहीं हो रहा है। आप 6th schedule को लेकर देखिए, और हमारा नेबरिंग स्टेट्स में इतना इतना युगों से काउंसिल है, क्या उसमें डिविजन हुआ है? आप सीधा मेघालय को देख लीजिए, मेघालय में तीनों हिल्स काउंसिल है, लेकिन उन लोगों का बहुत ही अच्छा एक दूसरे से अच्छा रिलेशन है। तो इसमें मेरे ख्याल से उसने क्योंकि एक डिस्ट्रिक्ट क्रिएट किया हुआ, जैसे सिर्फ पंचायत को छोड़ देना है, उसके बाद में ट्राइबल काउंसिल को आना है, जो पंचायत से जो पैसा मिलता है वो नहीं मिलेगा, और जो सेंट्रल से जो है ट्राइबल काउंसिल को एक अलग जो है कंसोलिडेटेड फंड एक देगा, और सिर्फ उतना है कि अपना थोड़ा कल्चर है, अपना जो ट्रेडिशन है, अपना लैंग्वेज है, उसको प्रिजर्वेशन और प्रमोट करने का मौका मिलेगा, क्योंकि वो मिलना चाहिए। आप हम सबको मालूम है कि हम लोग मॉडर्न एजुकेशन के नाम पर हमारा जो है डिग्रेड तो बहुत हुआ है, हमारा कल्चर, हमारा कस्टम, आप जो है इंडिपेंडेंटली इंडिपेंडेंस से देख करके आज 2020 में देखिए हमारा कल्चर पूरा बिगड़ा हुआ है, हमारा घर में बच्चा अपना भाषा में बात नहीं करता है। तो अगर हमारा बच्चा अपना भाषा में बात नहीं करेगा, कल हमको बोले बच्चा पूछेगा आप क्या है, मनपा है, मनपा में इसको क्या बोलता, अगर वो नहीं बोल पाएगा तो बड़ा मुश्किल है। तो हम लोग सबको इसके बारे में बहुत ही अच्छा से विचार करना होगा, और आप लोग सबसे एक बार पुनर्विचार के लिए मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ कि आप एक बार फिर विचार कीजिए, इसके बाद देखिए। अभी मेन कारण हम लोग तो कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स या कोई भी जो मटेरियल्स वहाँ आता है वो महंगा हो जाता है। दूसरा जो हीटिंग अरेंजमेंट के लिए बहुत सारे ऑफिसर्स वहाँ किया हुआ है, वहाँ बैठना नहीं चाहता, क्योंकि उसका एक ट्रक लकड़ी विंटर के लिए फायरवुड के लिए वो लेता है 80,000 है उसका दाम, कौन वहाँ बैठेंगे?
और स्टूडेंट विंटर वैकेशन नहीं है, गवर्नमेंट ऑफिसर को तो चलो कुछ विंटर अलाउंसेस कुछ मिलता है, बच्चों को विंटर अलाउंसेस कहाँ मिलता है। और बहुत ही हम लोग पूरा रिमोटनेस है, ट्रांसपोर्टेशन का बात है, इसके बाद में वर्किंग सीजन जो है वर्किंग पीरियड जो बहुत कम है, विंटर में तो बिल्कुल सकता नहीं, अगर सीमेंट काम करना तो सीमेंट पूरा जम जाएगा और कल सुबह अगर धूप आएगा तो वो खोल जाएगा, खोल कर पूरा नीचे गिर जाता है। इसके बाद समर में तो पूरा बारिश ही बारिश है, तो उधर में हम लोगों को काम करने का मौका भी जो है नहीं मिलता है। दूसरा बात यह है कि हमारा आप लोग जो बोल रहे हैं डेवलपमेंट डेवलपमेंट जो बोल रहा है, तो हमारा जो गवर्नमेंट में नौकरी करने वाला बहुत ही कम है, बहुत से ऑफिसर जहाँ अलग अलग डिस्ट्रिक्ट का अलग अलग ट्राइब्स का ऑफिसर हमारा वहाँ आता है, चाहे डीएमओ हो चाहे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, बहुत कुछ आता है। आपने कहाँ देखा हमारा अधिक आप लोगों डिस्ट्रिक्ट में जाकर काम करते हैं, कुछ कुछ डिफिकल्टीज है, वो डिफिकल्टीज को इसके वजह से अगर हमारा वहाँ पर कुछ बनता है वो सोच करके हम लोगों ने मांग की है, वो जो है हम लोगों ने आपसे अलग जाने का ऐसे बात दी, आप हमको धक्का भी मार रही है लेकिन हम वहाँ से कहाँ अलग जाएंगे, वो एक सोचने वाला बात है। और दूसरा बात यह है कि हमारा वहाँ पर लाइवलीहुड के लिए मैक्सिमम आदमी लोग BRTF और आर्मी पर डिपेंड है, फर्टिल लैंड बहुत ही कम है, आदमी पूरा लेबर में जाता है, अगर पांच आदमी को एक फैमिली से पांच आदमी चार आदमी जाता है तो उधर में सेला वगैरह में काम करने से 13,000 महीना में मिलता है, तो उस ढंग से हमारा इकोनॉमी चलता है। गवर्नमेंट नौकरी तो नहीं क्योंकि पढ़ा लिखा कम है, और हमारा एजुकेशन वहाँ पर आफ्टर इंडिपेंडेंस पहुँचा है, फर्स्ट प्राइमरी स्कूल तो वहाँ 1953 में खुला है। तो ये सब एजुकेशन आ रहा है वो चीज़, इसलिए वहाँ में मन उतनवास चाहिए। तो ये मौन जो है कोई आदमी का नाम नहीं है, कोई मुंबा या किसी का कल्चर का नाम नहीं है, ये पहाड़ नदी का नाम है। तो ये जैसे वहाँ पहाड़ जो है मुंबा से भी बोलता है, मौन जो हिल एरिया है उसको जो मौन बोलता है उसको नाम से वो करेगा, बल्कि बहुत दिन से वो मेमोरेंडम भी सब कुछ करके वहाँ भेजा है, अभी कुछ कुछ जो है रेक्टिफिकेशन करना है, कुछ करेक्शन करना है, वो चीज़ जो है अभी कमेटी और वहाँ में इंडिजिनियस सोसाइटी का सब डिसीशन करके हर गांव से हर सर्कल से और हर डिस्ट्रिक्ट से जो है सब मिल की रेक्टिफिकेशन जहाँ जहाँ गलत है करने के लिए भर रखा है, और उसका मेमोरेंडम भी हम लोग ने जो है उस दिन से 3-4 बार मीटिंग करके गांव गांव से मीटिंग करके सब सेक्रेटरी के हाथ में है, वो लोग ये सबमिट करेगा। इसके बाद में जैसे मौन ऑटोनमस होगा तो हम लोग को ये विचार है कि हम लोग का जो बिचारा हुआ है अपना भाई बहन और हमारा कम्युनिटी में बिचारा हुआ है दो बार हो रहा है, कम से कम उसी में जो है कुछ ना कुछ काउंसिल मेंबर कुछ ना कुछ मिलने से अपना कम्युनिटी में मिलने से अपना ट्राइब अंदर में रिप्रेजेंट करेगा कहीं भी करेगा तो कुछ ना कुछ मदद मिलेगा। वो कि ये सोचता है कि हमारा जैसे उसी में भी मैं देखा गया है तो जैसे सरदांग सदियों से वहाँ बैठा है बहुत डाल के किसी को 1984 ये मौका को फायदा होता कि मैं इतना बोलूँगा, हम लोग का जो धर्म जाति है क्योंकि अरुणाचल तो बहुत ज़्यादा हम लोग छुटा हुआ है ना, तो हम लोग भाग किया हुआ है, लेकिन हम लोग मन से हम लोग भाग नहीं करके सोचेगा कि हम एक ही भाई बहन एक ही सूरज एक ही चांद एक ही पृथ्वी के ऊपर में रहता है अपना अपना डिस्टिंक्ट कल्चर का साथ, तो ऐसे सुंदर समाज कहाँ होगा। लेकिन उसके लिए हम लोग एटीट्यूड सही होना पड़ेगा, मन पापा ये नहीं देना चाहिए उसको वो नहीं देना चाहिए आदि को, वो गलत है, आदि को मिलेगा हमको भी मिल रहा है, हमको मिल जाएगा आप लोगों को भी मिल रहा है, इसको हम लोग रखना पड़ेगा। अभी जैसे नीतीश कुमार को देखिए बिहार में, उसने बिहार में स्पेशल स्टेटस मांगता है क्योंकि बिहार का कंडीशन ही ऐसे है कि स्पेशल स्टेटस मांगना पड़ता है, महाराष्ट्र में मांगना नहीं पड़ता है, समाप्त कीजिए जी। तो हम लोग को ये चीज़ को देखते हुए अपना अपना सिचुएशन के मुताबिक हम लोग मांगिए और हम लोग आगे बढ़िए, ये ना कि हम इसको सबको ऑटोमस से ऐसे अचानक बोलने से भी नहीं होता है, ग्रेजुअली आस्ते आस्ते होता है। तो वंस अगेन थैंक यू, मैंने शायद ज़रा टाइम भी ले लिया पर आई थिंक वील मूव टुगेदर इन यूनिटी, थैंक यू वेरी मच। ट्राइबल अगर हम जैसा ट्राइब जिसका आबादी कम है
अगर इसमें थोड़ा सा ऑटोनॉमी मिलता है तो हम क्यों ना जाएं? मना करने का तो कोई सवाल ही नहीं आता। और इसी से हम लोग थोड़ा लेजिस्लेटिव पावर मिल जाएगा, एग्जीक्यूटिव पावर मिल जाएगा और साथ ही जुडिशियल पावर भी मिलेगा। और जहाँ तक ये एग्जिस्टिंग स्कीम का सवाल है, ये सिक्स शेड्यूल बोल के हमने देखा है और ना चाहिए, नोटिस में दस सिक्स शेड्यूल एरिया है, स्टेट है, मिजोरम में है 3, आसाम में 3 है, मेघालय में 3 है, त्रिपुरा में 1 है, लेकिन एक ही स्टेट में है। मिजोरम भी तो ट्राइबल एरिया है, मेघालय भी ट्राइबल एरिया है, प्रोविजन है लेकिन हमको लाना है इसको स्टेट में। अगर ये थ्रू ऑटोनोमस डिमांड अभी जो प्रेजेंट चल रहा है, हम अगर ला सकते हैं इसको स्टेट में तो खराबी क्या है? पीछे दूसरे ट्राइब लोग भी मांग सकते हैं अपना कल्चर, अपना आइडेंटिटी, अपना लैंग्वेज का प्रोटेक्शन। और ये बता दूं कि हमारे यूनेस्को ने बुगुन लैंग्वेज को डेफिनेटली एंडेंजर्ड लैंग्वेज अंदर में रखा है। अगर कोई भी लैंग्वेज, इवन बोटी हो, देवनागरी हो या रोमन हो, अगर इसका माध्यम से हम अगर अपना लैंग्वेज को बचा सकते हैं, इसमें एक लिटरेचर डेवलप कर सकते हैं, थर्ड लैंग्वेज ला सकते हैं, पहले इसको सबसे पहले इसको तो ट्रांसक्रिप्ट करना पड़ेगा, कुछ लैंग्वेज में लाना पड़ेगा। अगर ऐसा हो जाए तो हमारे लिए तो बहुत अच्छा बात है। अभी सच बोलते हैं, मेरा जनरेशन के लोग, आई एम 38 ईयर्स ओल्ड, हमको अपना बुगुन लैंग्वेज नहीं आता है। और बच्चा का बात तो छोड़ दो, और थोड़ा सा जो स्पीकर्स है हमको अपना लैंग्वेज को भी टैप करना है। तो अगर ये इस फ्रेमवर्क का अंदर, सिक्स शेड्यूल का अंदर हमको अगर कुछ ऑटोनॉमी मिल के हम ये काम कर सकते हैं तो क्यों नहीं करेगा? ये हमको ये बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। हमको यहाँ अपना ट्राइब सेडुबेन को रिप्रेजेंट करने मिला है। बाय द वे माय नेम इज संगीता सितुंगलोक, आई हैव बीन आल्सो एन एक्स जिला परिषद मेंबर एंड मेंबर ऑफ सेडुबेन ब्लू। जहाँ तक अपना अरुणाचल का बात है, मैं एक ऐसा आदमी हूँ जो पिछले 5-10 साल में मैंने अरुणाचल का बहुत जगह कवर किया है, राइट फ्रॉम तेजू, नमसाई, खरसांग, ओयान, यहाँ निर्जिली, ईटानगर, एंड आई हैव एड्रेस्ड मोर देन 2000 यूथ्स इन द लास्ट 5 ईयर्स। तो हम लोग एक ही संदेश लेके जाता है, वी आर वन। हम लोग का जो धर्म, जाति, हम लोग का अपना अपना ट्राइब है, वो हम लोग का एक पहचान है। देट शुड बी ए रीजन फॉर यूनिटी, नॉट फॉर डिविजन। नहीं तो अरुणाचल बहुत सुंदर, मेरा प्रीवियस स्पीकर जो बोला है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, एवरी 10 कदम एक नया कल्चर दिखाई देता है नया, ऐसे कहीं नहीं है दुनिया में, नॉट ओनली इन इंडिया। तो आज हम लोग जब ऑटोनॉमी का बात करते हैं, हमको दुख लगता है जब डिविसिव का बात करते हैं। दिस इज द सेंचुरी ऑफ डायलॉग, 21st सेंचुरी इज कॉल्ड द सेंचुरी ऑफ डायलॉग। डायलॉग करके हम लोग सोल्यूशन ला सकते हैं। हम लोग बंद करके, हड़ताल करके, एक दूसरे को ब्लेम करके, प्रॉपर के बराबर, इट इज नॉट द वे ऑफ द 21st सेंचुरी इंटेलेक्चुअल्स, द मोस्ट पावरफुल ऑफ जनरेशंस। आज फेसबुक में आपका दुनिया उंगली में है, आपका 5 फिंगर्स में आप दुनिया घूम सकते हैं बैठा बैठा। सो वी आर द मोस्ट पावरफुल ऑफ जनरेशंस, बट आवर एटीट्यूड डिटरमिन्स आवर पावरफुलनेस। हम मीडिया को सही यूज करेगा तो हम लोग नया दुनिया आज रातों रात ला सकता है, लेकिन हम इसका नेगेटिव यूज किया तो दुनिया आज रातों रात हम लोग खत्म कर सकते हैं। सो वी शुड यूज दिस मीडिया इन वेरी पॉजिटिव वे, एंड वी आर सो क्लोज टूडे। आज हम जितना डेवलप उतना इंटरडिपेंडेंट है। 3 पायम पर हमको बात करना है, इंटरडिपेंडेंस, इंटरकनेक्टेडनेस एंड इंक्लूसिवनेस। हम इंटरडिपेंडेंट है, जब मोन ऑटोनॉमस मिलता है या पटका ऑटोनॉमस मिलता है, वो सिर्फ मोन पीपल और पटका लोग नहीं मिल रहा है ना, सोचना है कि हम लोग अरुणाचल के एक पार्ट को मिला है। नहीं, क्या बोलिए, यहाँ एक यूनिवर्सिटी खोल देता है तो हम थोड़ी बोलेंगे इतना अगर यूनिवर्सिटी खोलते, अरे अरुणाचल में यूनिवर्सिटी क्या आया है, उसमें सब बच्चा यहाँ पढ़ने आता है। आप लोग ने आरके मिशन खोला, हम लोग वहाँ आरके मिशन में पढ़ा, तो हम लोग यहाँ एक मेडिकल खोल दिया, हमको भी चाहिए मेडिकल, हमको भी चाहिए मेडिकल। गवर्नमेंट 27 मेडिकल कैसे दे गया एक साथ में? तो हर चीज़ का तो टाइम लगता है ना। एंड ऑटोनॉमी इज नॉट ए न्यू थिंग, जैसे पहले स्पीकर्स ने बताया। अभी आसाम में 7 है, ऐसे अरुणाचल में नोटिस में और 10 और 15 नंबर्स ऑटोनॉमी है, तो कहीं ना कहीं से बिगिनिंग होना पड़ेगा ना। सब एक साथ 27 जगह का आदमी लोग ऑटोनॉमी से एक साथ मांगेगा क्या? ये तो कभी नहीं हो सकता ना। समवेयर समय टू बिगिन, एंड वी शुड टेक इट पॉजिटिवली। अरे मेरा कौम बैल को मिल रहा है, मेरा पटका बैल को मिल रहा है, क्या खराब है?
इसका कारण सिख शेड्यूल भी आ जाएगा, फिर हम लोग को भी कल मिलेगा, आप भी चलते रहे हम भी आएंगे, ऐसे बोलता है ना एटीट्यूड एक आदमी का, अपना अपना एक इंडिविजुअल, अपना अपना एक स्टेट, एक अपना अपने नेशन का एक रेस होता है चलने का। इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस 47 ओनली, वी हैव नाउ लिव्ड एज इंडिपेंडेंट कंट्री फॉर ओनली 74 इयर्स, बट हाउ मच वी हैव डेवलप्ड, क्यों हमने एक दूसरे को साथ दिया है। आज डिवाइसिव मेंटेलिटी को खत्म करना पड़ेगा, और मेरा तो ये पर्सनल एजेंडा है। अभी मैं आलोंग जाऊंगा, फिर रोइंग जाऊंगा, खोंसा जाऊंगा, ये कोविड का कारण फंसा है, नहीं तो मैं युद्ध के देश करके। अब एक लाइन गाना को मैं बोलूंगा, धर्म जात और मजहब कुछ भी हो आदमी से कम स्तर है, धर्म जात मजहब ट्राइब लैंग्वेज आदमी तो है ना, आदमी है तो ये धर्म जाति है, आदमी नहीं तो धर्म जाति होगा क्या, समाज होगा क्या। तो हम लोग मानना है कि वी आर ऑल ह्यूमन बींग्स। ही सोलनेस दलाई लामा क्या बोलता है, आई एम ए मेंबर ऑफ 6 बिलियन ह्यूमन बींग, आई एम ए मेंबर ऑफ दिस ह्यूमन फैमिली यूनिवर्सलिटी। हम लोग को डिविसिवनेस में, हम लोग को डाइवर्सिटी में जो यूनिटी बोलता है ना, यूनिवर्सल फीलिंग लाना है। अब जहां तक हम लोग ऑटोनोमस का बात करता है, टाउन वेस्ट कमिंग, हम लोग ने देश के लिए कितना सेक्रीफाइस किया, आप लोग को मालूम होगा 62 वार अटैक हुआ, हम लोग मालूम अभी भी जिंदा है। 62 वार का बुरा बुरी का इंटरव्यू नहीं आ सकता है, उस समय क्या हालत हुआ। हम लोग आज रूपा का 60% जमीन आर्मी ले गया है, किसके लिए, अरुणाचल के लिए, देश के लिए। कितना इंपॉर्टेंट है हम लोग का वहाँ का एरिया। बुगुन जो अभी बात किया है, वो लोग खुद अभी नाला का किनारे बैठा हुआ है, ये तेंगा वैली आप लोग गया होगा, सिंचू एरिया जो आर्मी सेटलमेंट है पूरा बुगुन का है। हम लोग सिरपिन का ले गया, तवांग का ले गया, कितना एक पैसा एक बार ही मिलता है, जमीन तो हमेशा के लिए ले गया, लेकिन हम लोग नहीं मानते कि ले गया, देश के लिए हम डोनेट किया है, दिस इज योर फीलिंग, और ये कंट्रीब्यूशन हम लोग का पूरा देश के लिए है। वी शेयर ए बॉर्डर 160 किलोमीटर विद भूटान, यू टेल मी हु शेयर सच ए लॉन्ग डिस्टेंस विद सच ए नेबरिंग कंट्री। चाइना के साथ हम लोग 108 किलोमीटर बाउंड्री शेयर करता है। तो इसको देखते हुए हम ऑटोनोमस मांगना खराब नहीं है ना। अभी लद्दाख को क्यों यूटी बनाया प्राइम मिनिस्टर ने, इट्स नेसेसिटी। इसलिए आप लोग जैसे बोलते हैं कम्युनिटी वाइज आप लोग देख के मांग करता है, नॉट कम्युनिटी वाइज, सिचुएशन को देखना है, कौन जगह क्या सेंसिटिविटी है। अभी जैसे आपातानी भाई ने बोला हम लोग को 2 MLA चाहिए, वी सपोर्ट इट, और आपातानी सिर्फ MLA भरेगा नहीं ना, और नजर में 1 MLA भरेगा, और सिर्फ आपातानी को नहीं देखेगा, बाकी सबको भी देखेगा। आप कन्फाइन होकर कभी नहीं बेच सकते, मजबूरी में सही आपको दूसरा को देखना ही पड़ेगा। अभी पेमेंट मिलने के लिए तीसरा को तो पढ़ाना ही पड़ेगा ना, मजबूरी में सही। तो और एरियाज इनहेबिटेड बाय देम इनटू एट एन ऑटोनोमस रीजंस, हमारा वहाँ अभी जो डिमांड चल रहा है ऑटोनोमस का, सभा का चेयरमैन और जहाँ कमेटी और जितना भी हमारा ऑल ओनर टोर का CBOs और एलेंट सोसाइटी और जितना भी इंटेलेक्चुअल यहाँ पर मौजूद हुआ है, अपना अपना जो इंडिजिनियस वाले अरुणाचल का अपना जो कल्चर और जो धर्म और अपना जो सोसाइटी को बचाने के लिए जो थिंकिंग करने के लिए यहाँ में जो जो भी बात रखेगा कि आज में मेरा वेस्ट कामिंग बोमडिला में सर्टन वेलफेयर सोसाइटी का प्रेसिडेंट है मोहन काशिनु, और ये वेस्ट कामिंग आप लोग मालूम है कि जैसे एक डिस्ट्रिक्ट में जो है हमारा जनजाति है 6 ट्राइब 6 भाई रहता है, उसी में एक मोम्पा है और बाकी इंडिजिनियस जैसे साजोलांग है आका बोगुन सरदुपेन करके 6 ट्राइब वहीं रहता है। लेकिन इसमें जो है कहाँ में डिप्राइव हुआ है, कहाँ में कोई बोलता है कि जैसे बोमडिला त्वंग तो पूरा डेवलपमेंट हो गया और लेके क्या करेगा बोलता है। लेकिन इसमें देखिए जैसे हमारा वेस्ट कामिंग में सरतांग ट्राइब है,
सदियों से जब से जगह जमीन निशान आया है उसी जगह पे बैठा है और इसमें हम लोग को जो है दो कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांटा हुआ है, जैसे आधा मेरा सरतंग आधा दिरंग कॉन्स्टिट्यूएंसी में है, सरतंग आधा नफरबम जिला कॉन्स्टिट्यूएंसी में है। तो अभी तो जो है जैसे हम लोग आपस में जो पूजा पाठ करता है अपना रीति रिवाज और जैसे कल्चर है, जैसे हम लोग तंग फेस्टिवल करता है तो एक यूनिटेड हो के सब एक जगह में करना पड़ता है। वेरी वार्म एंड कोर्डियल रिलेशनशिप विद ऑल द नेबरिंग स्टेट्स ट्राइब्स। इनफैक्ट जब हम टेरिटरीज का बात करता है, आज का जो प्रेजेंट आसाम है वहाँ पे भी हमारा कुछ ज्यूरिसडिक्शन था, बाद में ब्रिटिश आने के बाद में हम लोग को वहाँ जाने मना कर दिया और उसके बदले में हम लोग को पोसा दिया करता था, यानी कि आप वहाँ पे रेट मत करो, आप उन लोग को तंग मत करो, आपका ज्यूरिसडिक्शन से भी अभी ब्रिटिश के अंदर में आ गया है तो आप लोग ये पोसा लो और इन लोगों को डिस्टर्ब ना करो। तो ऐसे करके हमारा जो आका ट्राइब का ज्यूरिसडिक्शन एंड टेरिटरी था वहां पे भी। तो नेफा बाद में आया, नेफा आने के बाद में अरुणाचल आया, अरुणाचल में आज 5 डिस्ट्रिक्ट्स हुए, आज जाके 20-25 हो गया। देन उससे पहले कंट्री बना, कंट्री में 16 स्टेट्स थे, तो 16 साल के बाद में आज भी कितना 29 शायद कुछ करीब हो गया। देन डिस्ट्रिक्ट्स में भी हमारा पांच डिस्ट्रिक्ट के बाद में काफी डिस्ट्रिक्ट बन गया और डिस्ट्रिक्ट के बीच में भी एक डिप्टी कमिश्नर हुआ करता था, आज वही डिस्ट्रिक्ट का अंदर भी काफी एडीसीज बन गया। मेरा ये इसलिए ये विस्तार में बोलना जरूरी हो गया क्योंकि इससे मुझे डिसइंटीग्रेशन जो दिखाई नहीं देता है। अगर ये 5 डिस्ट्रिक्ट से 15-20 डिस्ट्रिक्ट बन गया तो अरुणाचल का इंटीग्रेशन जो नहीं हुआ है। अगर हमारे कंट्री का 15-16 स्टेट से आज 29 स्टेट्स बन गया है तो कंट्रीज का डिसइंटीग्रेशन जो नहीं हुआ है। मैं अका इलाचा की AITF के अंदर में हमेशा अंदर में है, कंपेटिटिंग यूनिट है, तो वी ऑलवेज हैव डिस्कशंस और मैं AITF के पैन अरुणाचल का जो कॉन्सेप्ट है उसको ऑनर करता हूँ और उसके साथ चलता हूँ। एंड देन 8 अगस्त को जो हमारा जो AITF मेंबर्स के बीच में मीटिंग हुआ था, इन दैट मीटिंग ऑल्सो आई स्पोक ऑन दिस थिंग्स एंड वी एग्री टू डिसएग्री ऑन दिस इश्यू, सो आई शुड नॉट बी टेकन एज बागी सॉर्ट ऑफ दैट। ये पहले हम इसमें बात हुआ है कि मोन ऑटोनोमस को लेके हमारा जो डिवीजन जो है आपस में इस इश्यू को नहीं होना चाहिए। जो मेरा कम्युनिटीज है आका, तो हम लोग जो है इस ऑटोनोमस कॉन्शियस को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं तो उसको मैं जस्टिफिकेशन उसको आपको जानना जरूरी है। सिर्फ हम लोग आके हमको ऑटोनोमस देना है या नहीं देना है बोलने से मतलब कोई विस्तार में क्लियर नहीं होता है। जो पैरामीटर्स है या स्टिक्स है जो मांग कर रहा है, जो कोई नया डिस्ट्रिक्ट मांगता है या ऑटोनोमस मांगता है तो उसको पैरामीटर्स करना है। जस्ट लाइक टेक सम टाइम जो बैकवर्डनेस का बात करेगा, जब मोन ऑटोनोमस का बात करेगा, सो वी आर जस्ट स्पीकिंग ओनली अबाउट तवांग एंड बोमडिला इज कमिंग एज सच। आप डीपली इनसाइड जाके देखे, मैं अका कम्युनिटी को बिलोंग करता हूं, मेरा जो मेजर सर्कल्स है ट्रिजनो एंड बुरागांव, आप वहां जाके देखिए। हमारे कुछ स्पीकर्स ने यहाँ पे कुछ अपना अपना जगह का बताया, शायद वो भी हम लोग से बैकवर्ड होता होगा या हम लोग से अच्छा भी होता होगा, बट आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू इनफैक्ट ऑल द क्लोजिंग रिमार्क है। आज का जो कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड टू द इंजीनियर्स पीपल ऑफ अरुणाचल प्रदेश, इस चर्चा पे आप सभी ने इस डिस्कशन पे आप सभी ने अपना अपना मत रखा है, अपना अपना विचार रखा है। यहाँ जितने भी CBOs आए हैं सभी ने किसी ने रिटर्न फॉर्म में
भी अपना अपना विचार रखा है, मेमोरेंडम फॉर्म में भी अपना अपना विचार रखा है, और किसी ने मौखिक रूप से, जो रिटर्न फॉर्म से नहीं है लेकिन मौखिक रूप से जो अपना अपना विचार रखा है, ये रिकॉर्डेड है हमारा पास। जो रिटर्न है उसको हमने एक्सेप्ट कर लिया है, जो मौखिक है वो रिकॉर्डेड है, तो ये हम एक्सेप्ट कर लिया है। ये हम फिर कंपाइल करके सरकार को सबमिट करेगा। हमारा ये जो कमेटी है, ये रिकमेंडिंग कमेटी नहीं है। आपका जो विचार है आज का, जो सीबीओस ने रखा है, स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ने रखा है, ये पूरा का पूरा हम कंपाइल करके सरकार को सौंपेंगे, उसका सरकार डिसीजन देगा। तो इसीलिए हमारा तरफ से संक्षेप में यही बोलना है कि जो आज का जो विचार था, जो कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड ऑफ द इंडिजिनियस पीपल ऑफ अरुणाचल प्रदेश, हिस्टोरिक इवेंट है, हिस्टोरिक डिस्कशन हुआ है। हमारा एडिशनल एडवोकेट जनरल साहब ने बहुत अच्छी तरह से पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दिया है, शायद हम सभी को मालूम हो गया है उसका ऊपर। तो अभी मैं आप सभी को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा तहे दिल से, हमारा कमिटी का ओर से, सभी सीबीओस को, सभी प्रांत, अरुणाचल प्रदेश के सभी प्रांत से आए हुए हैं, सभी सीबीओस को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। आपने अपना कीमती समय लेकर अपना अपना विचार रखा है। स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन को भी मैं तहे दिल से मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। आपने अपना जो बहुमूल्य जो विचार रखा है, और बाकी जितना भी ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ में, जो जो अपना अपना विचार रखा है, मैं सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। और हमारा उस तरह पे हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट है, हमारा पैनल है एडिशनल एडवोकेट जनरल, और उनका जितना भी साथीगण है, आप सभी को भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। और हमारा यहाँ में कमिटी मेंबर जितना भी आदरणीय मंत्रीगण है, मैं सबको मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। हमारे मेंबर सेक्रेटरी जितना भी है मैं हमारे मेंबर सेक्रेटरी है, मैं उनको भी तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा। और जो भी यहाँ में आज का मीटिंग में, ऐतिहासिक मीटिंग में जो ये जो हिस्सा लिया है, विचार रखा है, मैं आप सभी को धन्यवाद दे के आज का जो जो चर्चा है इतना मैं समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय अरुणाचल।